मध्य प्रदेश सीमा पर लॉकडाउन के चलते सीमा पर आवाजाही बंद कर दी गई है। पुलिस मुस्तैदी से ड्यूटी कर अपना फर्ज निभा रही है। मध्य प्रदेश सीमा खिलचीपुर पर नाकाबंदी पुलिस द्वारा देखी जा सकती है। मध्य प्रदेश सीमा पर राजस्थान पुलिस व मध्य प्रदेश पुलिस अपनी सीमा पर मुस्तैदी से लॉकडाउन की पालना कराते हुए। अकलेरा से योगेंद्र मीना की रिपोर्ट, स्वराज न्यूज। हाँ, हमने सोची फ्रेश वाला हुआ।